अच्छा बनाओ। उठाओ, हाँ उठाओ, पैर उठा के दिखाओ, अच्छा वीडियो चली रही है बा। करो वापस आओ, ठीक है, ठीक, इसको उठाओ, ठीक, वापस आओ। पेन किस साइड रहता है, इधर की तरफ ज्यादा रहता है? नहीं अभी तो फुल ऐसे वो लाइन अच्छा में लाइन में हो रहा है, हाँ बेल्ट जैसा, हाँ ठीक, लेट जाओ उसको। आपका जो है ना, ये जो इलियम है, इसका बेस जो है वो एंटीरियर नहीं है। इलियम की पोजीशन इस तरह से होना चाहिए ना, तो आपका जो ये बेस, सपोज ये ऊपर वाला बेस है, तो ये बेस ऐसे एंटीरियर होगा। तो ये जो आपका लोअर बोन है वो पीछे की तरफ है। कभी टेल बोन में पेन तो नहीं होता? हाँ बैठे रहो ज्यादा देर प्रोलॉन्ग सेटिंग करो तो बहुत डीप में पेन होता होगा ना, हल्का हल्का, क्योंकि ये एंटीरियर नहीं है। और ये दिख भी रहा है कर्वेचर यहाँ से जैसे नीचे जा रहा है फिर इधर, तो ये उसकी वजह से ये बेस एंटीरियर नहीं है। तो अगर हम बेस को पोस्टीरियरली कर लें, अच्छा अगर हम इसको पुश करके पीछे कर दें तो ये आगे की तरफ आ जाएगा। लेकिन ये अभी एडजस्टमेंट तो हो जाएगा और पेन भी बेटर फील होने लग जाएगा। लेकिन अगर ओवर पीरियड टाइम आप इसको मतलब कोर को एंगेज नहीं करोगे ना और उसकी एक्सरसाइज नहीं करोगे तो वापस से एंटीरियर जाएगा बेस। ठीक है, तो आपको वो करना पड़ेगा। साइड टर्न करोगे साइड, हम से ऐसे स्लैप करके पूरा और पीछे की तरफ पुश करके मैं पोस्टीरियर कर रहा हूँ। जो कॉकेट्स है ना, उसको पुश कर रहा हूँ नीचे की तरफ, इससे बेस ऊपर की तरफ आ जाए। एंटीरियर है ना, इसको पीछे कर रहा हूँ, ऐसे पीछे की तरफ। Breathing out. बच जाओ। चलो बैठो इधर। ठीक है, ठीक लग रहा है? डरो मत, आप बिल्कुल रिलैक्स छोड़, बिल्कुल रिलैक्स छोड़। खड़े हो जाओ, ऐसे ऐसे रखो। मैं होल्ड करूंगा, अपने दोनों हाथ नीचे कर देना, बिल्कुल मेरे ऊपर लीन कर दो बॉडी वेट, लेग्स को वहीं छोड़ना, मेरे ऊपर लीन करो पूरा वेट पीछे। हाँ, सांस लो लंबी, छोड़ो, ऐसे रखो दोनों हाथों को, एल्बो क्लोज कर दो, थोड़ा नीचे रखो मत, एल्बो क्लोज, सेम लीन कर दो, छोड़ दो, लीन करो, सांस लो लंबी, छोड़ दो, breathe in, out, breathe in, out, बंद करो,
कैसा फील हो रहा है? बहुत ज्यादा रिलैक्स है। थोड़ी देर पहले तो मैं खड़े रहने के लिए भी मुझे सीधा खड़े रहने में भी दर्द हो रहा था। हाँ, बेंड करने में फॉरवर्ड बेंड करके देखो, इज दैट बेटर? वेरी मच। है ना? अब आपने क्या करना है, एक तो फ्लेक्सर्स का स्ट्रेच करना है, ओके इससे आपका ये फ्लेक्सर्स सीखते हैं। ठीक है। दूसरा आपने एटीपी जो एक्सरसाइज होती है हाँ कोर को इंगेज करने के लिए, वो स्टार्ट कर देना है, तो आपका ये फिक्स हो जाएगा परमानेंटली। ओके ये दो चीजें करना है। ठीक है। थैंक यू वेरी मच।